वंस अगेन वेलकम एक साथ स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम इंडिया पे। तो चलिए हम कार ऊर्जा एवं शक्ति का नेक्स्ट पार्ट यानी कार तो मैंने समाप्त कर दिया, आप लोग प्लेलिस्ट में आज जाकर देख सकते हैं। आज हम लोग बात करेंगे किस पर, ऊर्जा के बारे में। ऊर्जा क्या है? ऊर्जा क्या है? ऊर्जा किसी मनुष्य या जीव द्वारा किए गए कार्य के क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। क्या है? किए गए कार्य को ऊर्जा कहते हैं, यानी किसी जीव या मनुष्य द्वारा किया गए कार्य को हम क्या कहते हैं? ऊर्जा कहते हैं। तो चलिए ऊर्जा का डिफिनीशन तो हो गया। अब ऊर्जा भाई, ऊर्जा के प्रकार होते होंगे। कितने प्रकार की ऊर्जा होती हैं? कितने प्रकार का? 2 प्रकार के। क्या क्या ऊर्जा? एक यांत्रिक ऊर्जा, पहली है यांत्रिक ऊर्जा, और दूसरा है रासायनिक ऊर्जा। क्या है? पहला यांत्रिक ऊर्जा और दूसरा क्या है? रासायनिक ऊर्जा। और तीसरी बात आती है, कौन सी ऊर्जा का रूप होता है? विद्युत ऊर्जा। कौन सा रूप होता है? विद्युत ऊर्जा के रूप में होता है। और चौथा मानते क्या होता ही है? नाभिकीय ऊर्जा। सभी पे हम लोग डिफिनिट बात करेंगे, नाभिकीय ऊर्जा। और पांचवी आती है क्या? ऊष्मीय ऊर्जा। ये तो ऊर्जा के रूप होते हैं, लेकिन मेनली क्या होता है? ऊर्जा के मुख्यतः 2 रूप होते हैं। क्या होते हैं ऊर्जा के? ऊर्जा के 2 रूप। क्या उनसे रूप होते हैं? पहला होता है, ये तो गतिज ऊर्जा और स्थितिक ऊर्जा के रूप होते हैं। एक्चुअल में 2 होते हैं। कौन कौन से? पहला होता है गतिज ऊर्जा। क्या होता है? गतिज ऊर्जा। दूसरा होता है स्थितिक ऊर्जा। क्या होता है? स्थितिक ऊर्जा, जिसको हम इंग्लिश से इसको बोलते हैं काइनेटिक एनर्जी, और इसको बोलते हैं पोटेंशियल एनर्जी। तो पीई से डिनोट कर देते हैं। तो गतिज ऊर्जा कहाँ पर होती है? ध्यान रखिए, गतिज ऊर्जा कहाँ पर होती है? जब कोई वस्तु या मनुष्य या कोई जीव गतिशील अवस्था में हो तो वहाँ पर कौन सी ऊर्जा होती है? गतिज ऊर्जा। तो भाई गतिज ऊर्जा का फार्मूला होता है, क्या होता है गतिज ऊर्जा का फार्मूला? 12mv², जहाँ यम क्या है? द्रव्यमान है, और वी क्या है? वेग है। वेग का मात्रक तो पता ही होगा, मीटर प्रति सेकेंड। क्या होता है? मीटर प्रति सेकेंड। तो ये बात हो गई हमारी क्या? गतिज ऊर्जा। और दूसरी क्या होती है? स्थितिक ऊर्जा। स्थितिक ऊर्जा का पता है स्थित, यानी जब कोई वस्तु स्थित होती है तो उसमें कौन सी ऊर्जा होती है? स्थितिक ऊर्जा होती है। कौन सी ऊर्जा होती है? स्थितिक ऊर्जा। ये कोई वस्तु है, एक समान जगह पर रखी हुई है, तो यहाँ पर कौन सी ऊर्जा होगी समाहित? पोटेंशियल एनर्जी, यानी स्थित ऊर्जा। तो mg नीचे की ओर भार लगता ही है। तो इसका भी फार्मूला होता है स्थितिक ऊर्जा का। क्या होता है? स्थितिक ऊर्जा का भी फार्मूला होता होगा। क्या होता है स्थितिक ऊर्जा का फार्मूला? स्थितिक ऊर्जा का पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला होता है, जिसको यूज बोलते हैं mgh। ध्यान रखिए, यम क्या है, जी क्या है, हम आपको तुरंत बताते हैं। जी का मान पता होता है कितना हो? 9.8 मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। हाँ, और एच आ जाती है ऊंचाई। कहाँ की ऊंचाई? चलिए हम अभी बताते हैं। एम तो पता ही है क्या है? द्रव्यमान। क्या है एम? द्रव्यमान। देखिए, जब कोई वस्तु ऊंचाई पर रखी हो या एच ऊंचाई पर रखी हुई है यम के जी की, और जी इसका यम जी जो होता है नीचे, जिसको गुरुत्वाकर्षण बल क्या वेट, इसका जो होता है फोर्स नीचे को लगता है, यानी यम जी। तो इस वस्तु का हमसे पूछे
पोटेंशियल एनर्जी, मान लीजिए कोई वस्तु है छत पर रखी या कहीं एक स्थान पर रखी हुई है h ऊंचाई पर, तो वहाँ पर अगर पूछे इसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी तो फार्मूला क्या पता है mgh। देखिए थ्योरेटिकल क्वेश्चन यहीं से बनेंगे, आपको द्रव्यमान दिया रहेगा और g का मान पता ही है, h का मान दे दिएगा, आप पोटेंशियल एनर्जी निकाल सकते हैं और यहाँ से हाफ mv² से गतिज ऊर्जा निकाल सकते हैं। ये तो ऊर्जा के रूप होते हैं, समझ गए, ये इन्हीं के रूप होते हैं। चलिए गतिज ऊर्जा में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन 2 ही पूछे जाते हैं। यदि गतिज ऊर्जा के वेग को दुगना कर दिया जाए तो गतिज ऊर्जा कितनी होगी, सॉरी गलत बोल गया, मान लें किसी वस्तु की अगर वेग आधी कर दिया जाए तो उसकी क्या होगी, गतिज ऊर्जा कितनी होगी ये पूछता है। और ये क्वेश्चन पूछता है अगर किसी वस्तु की वेग दुगनी कर दिया जाए तो गतिज ऊर्जा कितनी होगी। चलिए आज हम इसके कंसेप्ट क्लियर कर देंगे, वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। चलिए क्वेश्चन है, यदि किसी पिंड का वेग, लिख ही देते, यदि किसी पिंड का वेग 2 गुना कर दिया जाए तो उसका गति ऊर्जा कितना होगा या क्या होगा, यही पूछेगा हमसे क्या होगा। तो फार्मूला होता है गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी का हाफ mv², हाँ हाफ mv² होता है। वेग दुगना कर रहा है, पहले v है, समझ रहे हैं, पहले क्या है v है, या इसको कुछ मान ले पहले हाफ काइनेटिक एनर्जी कितनी है, आधा है, यही देख लीजिए, और दुगना कर रहा है तो मान ले तो v की जगह कितना रखेंगे 2v, तो क्या जगह हाफ m × 2v का स्क्वायर, इतना हुई, तो क्या हुआ हाफ m4v² यानी 2 से 2 कट गया तो कितने का 2mv², कितना 2mv²। तो यहाँ तक बच्चे कैलकुलेट करते हैं और आंख मूंद के मार देते हैं, कितना हो जाएगा दुगना। ध्यान रखिए 2 गुना नहीं होता है, अगर वेग दुगना कर रहा है तो ध्यान दीजिए, अगर वेग 2 गुना कर रहा है तो उसकी गति ऊर्जा कितनी होगी, 4 गुना होगी। देखिए पहले आधा थी, फिर कितनी हुई 2 हो गई, आप पहले कितनी थी आधा थी, 2 गुना कर रहा है तो कितना हो जा रहा है 2mv²। पहले आधा थी, ध्यान रखिए आधा थी, फिर आधा जोड़े, फिर आधा जोड़े, फिर आधा हम जोड़े तो कितनी बार जोड़े, 4 बार जोड़े। इन सबको जोड़ने के बाद कितना आता है 2 आता है, इन सबको जोड़ने के बाद कितना आता है 2 आता है। या तो इतना झंझट करने की ज़रूरत नहीं है, आप वन लाइन में कर सकते हैं। अगर किसी पिंड का वेग दुगना कर रहा तो काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, 4 गुनी होगी। फिर इसका अपोजिट दे सुनिए, कितनी होगी 4 गुनी होगी। अगर किसी पिंड का वेग आधा कर दिया जाए, कितना आधा कर दिया जाए तो उसका क्या, उसका फिर गतिज ऊर्जा क्या होगी, अगर आधा कर दिया जाए तो गतिज ऊर्जा क्या होगी, काइनेटिक एनर्जी। आधा कर रहा है तो 1/4 गुना हो जाएगी, कितना हो जाएगी 1/4 गुना, इतना ही याद रखिए। करेंगे यहाँ से भी, लेकिन बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं इसको करने में, 2mv² आता है तो 2 मार्क चले जाते हैं। बस इतना याद करना है, अगर वेग दुगना कर रहा है तो काइनेटिक एनर्जी 4 गुना होगा, अगर आधा कर रहा है तो 1/4 होगी। तो काइनेटिक एनर्जी से डाउट पूरे क्लियर होंगे। तो काइनेटिक एनर्जी तो समाप्त हो गया, आगे की ओर बढ़ते हैं हम लोग, आगे की ओर चलते हैं, क्या आगे की ओर चलते हैं। एक आता है क्या, ऊर्जा संरक्षण का नियम। क्या आता है, ऊर्जा संरक्षण का नियम। क्या था ऊर्जा संरक्षण का नियम या लॉ ऑफ
कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। क्या है? लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी इंग्लिश में कहते हैं। तो ऊर्जा संरक्षक नियम ये कहता है कि हम ना तो ऊर्जा को उत्पन्न कर सकते हैं ना तो इसको हम बना सकते हैं, बल्कि एक रूप से दूसरे रूप में इसको हम परिवर्तित कर सकते हैं। कैसे? जैसे कोई ये है 10 जूल है, यहाँ पर इसको परिवर्तित कर सकते हैं दूसरे फॉर्म में, यानी ऊष्मा वाले चैप्टर में आप लोगों को इसको डिटेल में बताऊंगा, लेकिन यहाँ बस आपको ये बता दे रहा हूँ ऊर्जा संरक्षण का नियम कैसे स्थानांतरित होता है। एक बात याद रखिए, ऊर्जा संरक्षण में कोई भी दुनिया की चीज़ है हाई टू लो फ्लो करता है। क्या? हाई टू लो। क्या है? टेम्परेचर क्या है? ताप भी है तो हाई टू लो फ्लो करेगा। पानी है तो ज़्यादा जहाँ रहेगा वहाँ से फ्लो करके कम जगह जाएगा। दुनिया का हर चीज़ हाई टू लो फ्लो करती है। और वैसे ऊर्जा संरक्षण का नियम भी कहता है कि एक रूप से दूसरे रूप में हम परिवर्तित कर सकते हैं। तो ये लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी तो समाप्त हो गया। बस इसका डिफिनीशन बस पूछता है एग्जाम में, उसको हम बता दिए हैं। डिफिनीशन बस इसका पूछता है एग्जाम टाइम में। हाँ चलिए, यंत्रिक ऊर्जा निष्क्रिय क्या है? यंत्रिक ऊर्जा पूछेगा, यंत्रिक ऊर्जा के बारे में। देखिए, यंत्रिक ऊर्जा उस ऊर्जा को कहते हैं जिसमें गतिज ऊर्जा क्या है? गतिज ऊर्जा धन है स्थितिक ऊर्जा हो। क्या है यांत्रिक ऊर्जा? जिसमें गतिज ऊर्जा और स्थितिक ऊर्जा है उसे हम यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। विद्युत ऊर्जा का कोई दिक्कत नहीं है, बल्ब में होता है, उसको विद्युत ऊर्जा कहते हैं। ऊष्मीय ऊर्जा किसमें कहते हैं? जिसमें ऊष्मा हो। ऊष्मा किसमें उत्पन्न होता है? हीटर में। तो बस ऐसे छोटे छोटे कंसेप्ट है, लेकिन ये थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम के व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम भी पूछ लेता है यांत्रिक ऊर्जा कैसे बनता है। तो गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिक ऊर्जा में यांत्रिक ऊर्जा होती है, जैसे डायनामो। ऊर्जा का स्थानांतरण क्या है? ऊर्जा का हिंदी थोड़ी गड़बड़ हो सकती है लेकिन लैंग्वेज नहीं। देखिए, इसको हम बताऊंगा ट्रिक से। आप लोग एक बार ट्रिक देखेंगे, कभी नहीं भूलेंगे। ऊर्जा का स्थानांतरित रूप। देखिए, विद्युत हीटर जो होता है, क्या होता है? विद्युत हीटर ये किस रूप से किस रूप में जाता है? विद्युत हीटर क्या उत्पन्न करता है? ऊष्मा। तो सबसे पहले विद्युत ऊर्जा से चलता है, फिर किस में बदल जाता है? ये से ऊष्मीय ऊर्जा के रूप में। देखिए, फाइनली क्या है? हम जानते हैं किस रूप में बनता है, तो वही हमारा फॉर्मेट होता है। जैसे मानते लाउड स्पीकर है। जैसे लाउड स्पीकर काम क्या है? ध्वनि उत्पन्न करना। और कैसे होता है? ऑप्शन में दिखा कि ध्वनि उत्पन्न करना, तो उसी में टिक मारना है। कैसे? लाउड स्पीकर किससे चलता है? विद्युत से किस में जाता है? ध्वनि ऊर्जा में। ध्वनि ऊर्जा उत्पन्न करता है। देखिए, ट्रिक वही है। और देखो, और विद्युत बल्ब क्या है? विद्युत बल्ब का काम क्या करना है? प्रकाश निकालना। तो ये क्या है? विद्युत ऊर्जा से क्या निकालता है? प्रकाश ऊर्जा। एग्जाम में पूछा जाएगा विद्युत ऊर्जा किस रूप में जाता है? तो विद्युत से प्रकाश ऊर्जा के रूप में। विद्युत सेल को पता ही है। विद्युत सेल क्या है? विद्युत सेल रासायनिक ऊर्जा से किसमें जाता है? विद्युत ऊर्जा में।
ये हो गया। और नेक्स्ट आता है मेरा प्रकाश ऊर्जा। क्या है प्रकाश ऊर्जा? देखिए ध्यान रखिए, प्रकाश ऊर्जा क्या है हमारा? वह ऊर्जा जिससे हमको वस्तु दिखाई देती है उसको हम कहते हैं प्रकाश ऊर्जा। तो जो था मेरा पार्ट, कार तो पहले ही समाप्त कर दिया था और आज ऊर्जा भी समाप्त हो गया। तो नेक्स्ट क्या है? शक्ति को भी लाऊंगा बहुत ही जोरदार तरीके से, एकदम एनसीईआरटी का निचोड़ पढ़ा रहा हूँ।